हेलो एवरीवन, आज हम बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक अबनॉर्मल लंग साउंड्स के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले हमारी साउंड आती है रोंकी, जो ब्रोंकाइटिस, निमोनिया और सीओपीडी में देखने को मिलती है। स्नोरिंग, जैसे कोई सोते टाइम आवाज़ करते हैं वैसी साउंड होती है। सेकंड होती है विजिस, ये म्यूजिकल साउंड होती है, जैसे सीटी के बजाने की साउंड होती है, ऐसी साउंड होती है। थर्ड होती है स्ट्राइडोर, ये हाई पिच साउंड होती है, इंस्पायरेशन के दौरान यूजुअली होती है, जैसे को आवाज़ करता है वैसी होती है। प्लूरल फ्रिक्शन रब साउंड जो होती है वो हार्श ग्रंटिंग, जैसे सैंड पेपर पे हाथ रब करने साउंड होती है वैसी होती है। फिर होती है कोर्स क्रैकल्स और फाइन क्रैकल्स। कोर्स क्रैकल लो पिच होती है, फाइन क्रैकल्स हाई पिच होती है। और कोर्स क्रैकल गर्गलिंग, जैसे हम गरारे करते हैं बबलिंग की साउंड वैसी होती है। और फाइन क्रैकल्स जो होते हैं जैसे पॉपिंग ऑफ फायरवुड, जब आग जलती है उस दौरान जो पॉपिंग की आवाज़ आती है ना, पटाखे से बजते हैं हल्के हल्के, तो वो फाइन क्रैकल साउंड होती है। और ये एंड ऑफ इंस्पिरेशन के दौरान मिलते हैं। थैंक यू, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक फॉर नॉर्थ से 10।